गैंगस्टर अनमोल बिश्नोई अकरा दिवस की एनआईए कोठड़ी सुनाव है दिल्ली पटियाला हाउस कोर्टान ही कोठड़ी सुनावली है अनमोल बिश्नोई बाबा सिद्दीकी हत्या प्रकरण ही आरोपी है तर एनआईए न अनमोल की पंद्रह दिवस की कोठड़ी मगित होती हम कानून की सम्मान करते हैं कानून को मानने वाले लोग हैं तो वो करे लेकिन जो आज मेन जो चिंता है ये है कि उसको जो अगर आ, डिपोर्ट करके अगर भारत ला रहे हैं तो सबसे पहले परिवार की तरफ से ये हमारी मांग होगी कि उस बच्चे की जो है भारत सरकार सुरक्षा यकीनी बनाई क्योंकि आपस में जैसे चैनलों पे आ रही है भी उसके जो है दो तीन अलग अलग जो है गैंगस्टरों के वो बन गए ग्रुप बन गए तो उसमें जो है हमारी चिंता यही रहेगी कि कहीं नुकसान ना हो जाए तो एक लॉरेंस बिश्नोई का छोटा भाई होने की सजा मिल रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और गृहमंत्री अमित भाई ये ये देश का दुश्मन कोई भी हो उसको छोड़ेंगे नहीं पाकिस्तान को भी ऑपरेशन सिंदूर के माध्यम से जिन्होंने पहना हो तो आरोपी कोई भी हो हो, कर का करेगी सर एक मोठी मुंबईतील मनोरा आमदार निवास इमारतीचं बांधकाम प्रगतीपथावर असून दोन हजार अठ्ठावीस पर्यंत बांधकाम पूर्ण करा असे निर्देश विधानसभा उपसभापती अण्णा बनसोडे यांनी दिलेत उपसभापती अण्णा बनसोडे यांनी मनोरा आमदार निवास कामाच्या स्थळी भेट देत प्रत्यक्ष पाहणी करत आढावा घेतला बांधकामाचा वेग समाधानकारक असला तरी काही तांत्रिक बाबींवर आर्थिक किंवा अधिक लक्ष देण्याची गरज असल्याचं उपाध्यक्षांनी सांगितलं सर्व कामं वेळेत नियोजनबद्ध आणि गुणवत्तापूर्ण पद्धतीनं पूर्ण व्हावीत असे निर्देश देताना उपाध्यक्ष अण्णा बनसोडे यांनी कोणत्याही प्रकारचा विलंब सहन केला जाणार नसल्याचंही स्पष्ट केलं